Assalamu alaikum guys, what is up? My name is Tayyib and today I'm going to Hafiz Center to build a PC. I'm going to take you along with me. Bye. Off we go. इल्लीगल काम करते हुए ये इनके चेहरा देखें, ये पकड़े गए हैं वन वे तोड़ते हुए। We have reached Hafiz Center, but we are lost in parking. अभी हम एंटर हुए हैं, अब हम जा रहे हैं शॉप देखने। Walking around, just getting the hang of it with general stores. अभी हम डिफरेंट शॉप्स घूम रहे हैं जो अच्छी लग रही है जगह, वैसे फन काम है। ये गेम्स एंड गीक्स आए हुए हैं, अच्छी शॉप है, इनसे देखते हैं शायद कुछ फाइनल हो जाए। अभी कुछ पता नहीं, अभी मुज़ाकरात जिसे कहते हैं वो हो रहे हैं। स्पेक्स वगैरह डिसाइड हो गई हैं, अब बिल्डिंग के लिए दे दी है। अगर मैं दिल चाहा तो एडिटिंग में यहाँ पर डाल दूँगा लिस्ट कोटेशन। सो फॉर द बेस्ट। अब मैं दोबारा अंदर जाके सब्र कर रहा हूँ क्योंकि उन लोगों ने और चीज़ें। दिस इज़ टेकिंग वे टू लॉन्ग। मैं कोई आधे पौने एक घंटे से बैठा हूँ यहाँ पर, मुझे नहीं पता काम शुरू भी हुआ है कि नहीं। पीसी सारा बन गया, तो अब मैं रैंडमली चक्कर मार रहा हूँ, आपको शॉप से खाते हैं। शॉप से मैं विजिट करना। अब मैं वापस जा रहा हूँ मेन शॉप। पीसी आ गया हमारे पास, अब हम वापस जा रहे हैं। हम पीसी लेके निकल आए हैं और अब हम वापस जाने की कर रहे हैं। आ जाओ, आ ही नहीं रहे। हम अब यहाँ फंसे हैं ट्रैफिक में, वापसी के रास्ते में। यहाँ से हॉल है हमारा, घर जाके मैं शायद इस पे स्पेक्स पे कुछ बोलूँ। बस अब हम अपने फाइनल स्टॉप पे पहुँच गए हैं, शॉप में। इसके बाद घर जाएंगे सीधा। और कॉल आ रही है। हमारा फाइनल प्रोडक्ट ये देखिए कितना प्यारा है। ओह माशाल्लाह, नज़र ना लगे इसे, शहज़ादा। साथ में ये LCD है और ये बेसिक चीज़ें। ये मैं अब अगले दिन बना रहा हूँ क्योंकि कल मैं बहुत ज़्यादा किया था। तो अगर इसमें मैं बेसिकली जल्दी सम अप करूँगा एक्सपीरियंस अपना पीस सेंटर और स्पेसिफिक गेम्स एंड गीम्स वाली शॉप। बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस था, स्पेशली गेम हम गए, हम बैठे आराम से, उन्होंने बातें वगैरह की, हम चीज़ें पूछी, अच्छी चीज़ें नहीं, चेक भी करवा दी सारी में, तो वो मसला ख़त्म हो गया। तो ऑल अराउंड अच्छा एक्सपीरियंस था। मैं भी रेकमेंड करूँगा PC बनवाना रादर देन लैपटॉप वगैरह लेने को। आ गया आपकी मर्ज़ी है।